الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وبارك وسلم ابھی یاسین نے آئی تھنک دا لاسٹ تھنگ دیٹ ہی ٹاکڈ اباؤٹ واز ایفرٹ کہ ہمیں ایفرٹ کرنے والا بننا ہے سو ون آف دا تھنگز دیٹ یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ از کہ دا وے دین پٹس ریسپانسبلٹی اینڈ لائبلٹی آن اس ا لاٹ آف دیٹ ہیز ٹو بی انڈرسٹوڈ ان دا رائٹ کانٹیکسٹ اللہ رب العزت نے جس چیز کا بوجھ ہم پہ ڈالا ہے وہ نیت اور ایفرٹ کا ہے آؤٹ کم کا نہیں ہے بٹ دیٹس ناٹ دا وے دنیا لکس ایٹ اٹ اینڈ اسی لیے جب ہم کسی بھی ٹاپک کو اپروچ کرتے ہیں دین کے اعتبار سے سو میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آؤٹ کم کے لیے اسٹرائیو نہیں کرنا آؤٹ کم کے لیے ایفرٹ نہیں کرنا بٹ آؤٹ کم میری زندگی کا مقصد نہیں ہے ہینس جس طرح اس نے بہت سارے انبیاء کا ذکر کیا سو دیر آر گوئنگ ٹو بی انبیاء آن دی ڈے آف ججمنٹ جن کا ایک بھی امتی نہیں ہوگا بٹ دیٹس ناٹ فیلئر 950 سال پہ اگر آپ کنورژن ریٹ دیکھیں تو فار ایگزامپل ہمارا جو سوشل میڈیا تھا اس نے کہا اتنا پیسہ لگاؤ اور اس پہ اتنی نہ سکسیزفل فائنڈنگز ہوں تو بھائی اس کا سکسیس ریٹ ڈیٹرمن ہو رہا ہوتا ہے بھائی 950 سال 80 لوگ تو یہ تو آپ کیا کر رہے ہو لٹرلی 100 سال میں کتنے لوگ آ گئے 100 سال سو کیا نوح علیہ السلام آن دا ڈے آف ججمنٹ از ہی گوئنگ ٹو بی سکسیزفل یس فار شیور سو یہ بات سمجھنی بہت ضروری ہے ادروائز کیا ہوگا کہ ارسلان ٹاپک پڑھا تھا اس نے کہا کہ یار کیا ہے ایرر کیوں ہے ایڈیٹنگ تو صحیح کرو سو یونائٹیڈ وی اسٹینڈ ڈیوائڈیڈ وی یو کین ریڈ اٹ فیل یو کین ریڈ اٹ فال تو صحیح ہے نا وہ کہہ رہے میڈیا اسٹریٹجی ہے نہیں ہماری سو اگر ہم آؤٹ کم بیسڈ اپروچ لیں گے کہ کسی طرح اس ٹاک کے اندر اتنی کلیئرٹی آ جائے کہ وہ ساری یونٹی بھی آ جائے اور سب فتح بھی ہو جائے تو وہ پھر اینڈ والا یا فیل ہے فال ہے جو مرضی سمجھ لو وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ ہمارا کام کسی بھی پروسیس میں صحیح نیت کے ساتھ ایفرٹ کرنا ہے اچھا ون آف دا پرابلمز اف یو لک ایٹ دا عمر رائٹ ناؤ کہ ہماری لیونگ جنریشنز میں تو ایک وقت میں 3 جنریشنز دادا باپ اور اولاد سو عام طور پہ آن ایوریج کسی بھی پوائنٹ ان ٹائم پہ 3 جنریشنز الائیو ہوتی ہیں اینڈ ون آف دا پرابلمز ود لکنگ ایٹ دا عمر رائٹ ناؤ از وی ڈونٹ ہیو ایون 1 لیونگ جنریشن جس نے سکسیس دیکھا ہو میں دین کے اعتبار سے بات کر رہا ہوں وی ڈونٹ ایون ہیو 1 جنریشن دیٹ کین ریکال کہ بھائی اسلام کیا تھا ہم نے آفٹر کولونائزیشن جو پچھلے 100 سال میں دیکھا ہے تو اس وقت جتنی بھی لیونگ جنریشنز ہیں انہوں نے وہ فیلئر ہی دیکھا ہے یا گرے ہوئے لوگ ہی دیکھے ہیں اٹھنا دیکھا ہی نہیں ہے پر وہ بھی اینڈ اس کا ایک آؤٹ کم کیا آتا ہے اس کا ایک آؤٹ کم یہ ہوتا ہے کہ وی فارگیٹ دی فیکٹ کہ پروسیس سٹارٹ کیسے ہوتا ہے ٹھیک ہے جس طرح فار ایگزامپل اس وقت ہم فلسطین کے بارے میں سارے بہت سینسیٹیو ہیں کہ فلسطین کے سامنے ہوتے ہوئے واٹس دا امہ ڈوئنگ But when you forget the last time it happened, it took about 90 years to recover. اور ابھی 90 سال نہیں ہوئے ہیں بھائی وہ کوئی ایک جنریشن اسٹارٹ کرے گی تو کہ تیسری جنریشن میں جا کے اس کا امپیکٹ آنا شروع ہوگا سو ہمارا کام کسی بھی مسئلے کو سمجھنے میں دیٹ از ٹو کلیریفائی کہ بھائی ایفرٹ کس ڈائریکشن میں کرنی ہے سو اللہ رب العزت امت کو اس گری ہوئی امت کو سہارا چاہیے نا دلدل میں جب آپ ہو تو یو وانٹ سمبڈی ٹو ہیلپ یو آؤٹ کوئی آپ کو رسی پھینکے اور آپ اس رسی کو پکڑ کے اس دلدل سے نکلنے کی کوشش کرو تو اس امت کو دلدل سے نکلنے کے لیے کیا کرنا چاہیے سو اللہ رب العزت تھروز دیٹ روپ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا کہ اللہ رب العزت کیا کہہ رہے ہیں کہ تم سب کے سب اکٹھے کس کو تھام لو اللہ کی رسی کو تھام لو سو بالکل اسی آیت میں اللہ نے کلیریفائی کر دیا کہ بھائی یونٹی کی بنیاد کیا ہوگی وہ اللہ رب العزت ہوں گے یونٹی کی بنیاد اگر اس کے علاوہ کچھ بھی اور بنانے کی کوشش کرو گے تو اٹس اے پرابلم اینڈ یہ جو ہم اس وقت لیونگ جنریشن ہے نا مشرف کے دور میں پاکستان فرسٹ کی اسٹریٹجی اسٹارٹ ہوئی تھی بھائی دین کو سائڈ پہ کر کے جب آپ نے پاکستان فرسٹ کہا ہے تو پھر پاکستان کے بعد پنجاب فرسٹ کیوں نہیں پھر پنجاب کے بعد نہ پنجابی فرسٹ کیوں نہیں پھر لاہور فرسٹ کیوں نہیں تو ہاؤ یو گوئنگ ٹو کنیکٹ پاکستان واعتصموا بحبل اللہ جميعا یہ سوائے اللہ رب العزت کے نام پہ اور اللہ رب العزت کی رسی کو تھامے بغیر کوئی سیمبلنس آف یونٹی کریٹ ہی نہیں ہو سکتی ہے تو وی ہیو ٹو بی ویری کلیئر اباؤٹ دیٹ تو پھر اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں کہ ڈو ناٹ بی ڈیوائڈیڈ کیونکہ مسئلہ اسٹارٹ ہی وہاں سے ہونا ہے کہ اگر ہم آپس میں ڈویژنس کے اندر رہیں گے تو دین اٹس گوئنگ ٹو بی اے پرابلم اینڈ دین اللہ تعالیٰ ان انذر آئی سے واذکروا نعمت اللہ علیکم اذ کنتم اعداء فالف بین قلوبکم
कि तुम आपस में क्या थे, इनिशियल एड्रेसिस कौन है, सहाबा हैं, कि अल्लाह रब्बुल इज्जत क्या फरमा रहे हैं कि तुम आपस में दुश्मन थे, और वो कबाइली दुश्मनी कैसी थी, जस्ट नीड टू गो बैक टू सीरा टू रियलाइज कि भाई एक लम्हे पे वो स्टार्ट होती थी वॉर और नस्लों तक चलती थी। और अगर आप बैक पे जाके देखोगे भाई स्टार्ट होने की वजह क्या थी, समझ भी नहीं आती, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत क्या फरमा रहे हैं, फअल्लफ बैन कुलूबिकुम, ये अल्लाह रब्बुल इज्जत है जिसने तुम्हारे दिलों को आपस में जोड़ दिया, फअसबहतुम बिनिअमतिही इख्वाना, कि अल्लाह रब्बुल इज्जत की उस ग्रेस की वजह से जिन्होंने तुम पे की तुम भाई भाई हो गए। सो इट हैज टू बी अल्लाह ड्रिवन, अदरवाइज मुमकिन नहीं है। एंड अल्लाह ड्रिवन होने के बाद भी इट्स गोइंग टू बी अ गिफ्ट फ्रॉम अल्लाह रब्बुल इज्जत कि अपेरेंट डिसयूनिटी में यूनिटी कैसे आएगी, अपेरेंट इस कयास में जहां पे कोई उम्मीद नजर ही नहीं आती है, वो उम्मीद अल्लाह रब्बुल इज्जत क्रिएट कैसे करेंगे। एंड वाई इज इट हैड टू बी अल्लाह फोकस्ड एंड देन आउटकम के अतबार से भी अल्लाह ड्रिवन एज वेल, बिकॉज मैंने पहली बात क्या की थी, हमारा काम कोशिश करना है। बिकॉज अगर मैंने ये कहा ना कि भाई हो क्यों नहीं रहा, वो कौन सी एल्फी है, अल्लाह फबैनहुम से एल्फी ना ले लेना, हाँ वो कैसे जुड़ना है हमने, तो वो जुड़ना अगर मुझे एक दिन दो दिन चार दिन, क्योंकि हम इतने बेसब्रे हैं कि हम कह रहे हैं कि भाई यहां से हम चुटकी बजाएं और वो साथ ही होना शुरू हो जाए, तो इट्स गोइंग टू बी लाइक दैट। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमा रहे हैं कि वो तुम्हारे दिलों को जोड़ने वाली जात भी अल्लाह ही है, और अल्लाह रब्बुल इज्जत की वजह से तुम आपस में इख्वाना बनोगे। सो आवर फोकस हैज टू बी कि इट्स नॉट अबाउट अदर्स, इट्स अबाउट अल्लाह रब्बुल इज्जत। अगर मेरी जिंदगी में, मेरे फोकस में, मेरे लेंस में अल्लाह नहीं है, तो इट्स नेवर गोइंग टू बी रिजॉल्व्ड। और इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक हदीस में उम्मा को एज वन बॉडी ना डिपिक्ट करते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाते हैं कि द बिलीवर टू द बिलीवर इज लाइक अ बिल्डिंग, वन पार्ट सपोर्ट्स द अदर। तो फॉर एग्जाम्पल उसमें से कौन सा पिलर इंपॉर्टेंट है, एवरी सिंगल पिलर, और जो उम्मा की पूरी शेप बनेगी उसमें हर इंडिविजुअल पेग जो है वो उतना ही अहमियत का हामिल है, क्योंकि वो उस उम्मत का पार्ट है। और फिर अल्लाह के नबी सल्लम क्या फरमाते हैं एक और हदीस में, द पैरेबल ऑफ द बिलीवर्स इन देयर अफेक्शन मर्सी एंड कंपैशन फॉर ईच अदर इज दैट ऑफ अ बॉडी। अगेन उसी बॉडी की डिपिक्शन जो पिछली हदीस में थी देने के बाद आप क्या फरमा रहे हैं कि व्हेन एनी लिम्ब एक्स द होल बॉडी रिएक्ट्स विद सीटलेसनेस एंड फीवर, एंड दैट इज प्रोबेबली व्हाट वेक्स अस अप पैलेस्टाइन में, यार हाउ इज इट पॉसिबल कि एक ग्रुप ऑफ पीपल, और लाहौर से छोटा वो टोटल जियोग्राफिकल एरिया है लिटरली बाय 5-6 मिलियन पीपल, वो किस तरह सफर कर रहे हैं। तो जब आप उसको देखते हो तो उस देखने की वजह से वो हम पे बहुत ज्यादा इंपैक्ट करता है। बट एक चीज याद रखना, ये सोशल मीडिया का कमाल है, ये नहीं कि हम ज्यादा दर्दमंद हो गए हैं, क्योंकि अगर आप 70 साल से देखो कि फलस्तीनियों के साथ क्या हो रहा है, वेरी सिमिलर स्टोरी, इट्स जस्ट लाइक फॉर द फर्स्ट टाइम वी वोक अप टू द रियलिटी। एंड उम्मत का जो जिस्म है भाई, जिस्म का दर्द ये नहीं है कि पूरा जिस्म सुन हुआ है और मैं फील नहीं कर रहा। सो इस वक्त जो हमारा रिकॉल इतना हाई है, दैट हैज गॉट नथिंग टू डू विद कि मैं और आप अच्छे इंसान बन गए हैं। और इसीलिए डिस्पाइट द फैक्ट फॉर द फर्स्ट टाइम इन 70 years वी वोकन अप टू द रियलिटी, हम कर कुछ नहीं पा रहे। एक साल गुजर जाने के बावजूद नॉट इवन वन मैन सेव्ड इन पैलेस्टाइन, इसलिए कि हमें ये रियलाइज नहीं हो रहा कि इट इज द फर्स्ट टाइम दैट वी एक्चुअली सीइंग इट। कश्मीर किसी को याद है भाई, कश्मीर में समथिंग सिमिलर हैपेंड जिस वक्त वो कोविड आया था और हम सारे डीरेल होकर कोविड चले गए थे, जिस वक्त उसने उसको एज अ सेपरेट स्टेट खत्म किया और मोदी ने साथ लिया। भाई कश्मीरियों के साथ इस वक्त क्या हो रहा है, वो उम्मत का पार्ट नहीं है। एंड देन आई कुड गिव यू काउंटलेस अदर एग्जांपल्स। सूडान में इस वक्त क्या हो रहा है, वो क्योंकि मेन स्ट्रीम मीडिया में नहीं है ना, क्योंकि उसके पीछे UAE का पैसा है। सो देन वी समहाउ फॉरगेट द फैक्ट कि अल्लाह के नबी सल्लम जिस उम्मत की बात कर रहे हैं ना, उसमें हर एक बराबर है, हर एक की तकलीफ साझी है। It's not about one specific individual, one specific community that should oversee everybody else. So, ummat ko samajhna hai ki hum ek jism ke manind hai hi nahi. And hence, the best we could do is hum social media pe post karke apni zimmedari khatam kar dete hain. But hume start karna kahan se hai? Acha, Allah Rabbul Izzat us cheez ko ki ek saal guzar jane ke bawajood hum kuch kyun nahi kar paaye? तो अल्लाह ताला puts that in very beautifully, वला तनाज़ऊ व तफशलू व तذهب ريحكم and do not dispute and thus lose courage and then your strength would depart. कि जब हमारे आपस के इख्तलाफात, and I'll come to the fact कि वो आपस के इख्तलाफात की क्या बुनियादें हैं और उसमें क्या कर सकते हैं, कि वो जो तुम्हारा आपस का झगड़ा है ना, they know कि भाई ये तो इन फाइटिंग से बाहर नहीं आएंगे, ये तो आपस के मसलों से बाहर नहीं आएंगे, इन्होंने कहा उम्मत की फीलिंग लेनी है। वो अल्लाह के नबी सल्लम वो कहते ना कि वो एक कबीले के साथ कॉन्ट्रैक्ट था, उस कॉन्ट्रैक्ट की वॉयलेशन पे मक्का पहुंच गए थे। अल्लाह के नबी ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
क्यों वो फीलिंग क्रिएट करते थे? बिकॉज ही फेल्ट इट एंड ही फेल्ट इट फॉर एवरीबडी. हमारा प्रॉब्लम ये है कि हम आपस की इन फाइट और इन फाइट में भी सिर्फ अपना मकसद है, मेरी जिंदगी सेट रहा है, मेरा करियर सेट रहा है. इट बॉइल्स डाउन टू दैट माइक्रो लेवल पे. एंड हेंस अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं कि तुम्हारे अंदर वो ना वो तल है बरीहुकुम, क्या मतलब क्या है कि इस लाइक ना वो बलून डिफ्लेट हो जाता है. 1.8 बिलियन तो हैं, 58 कंट्रीज तो हैं, बट इट्स लाइक अ डिफ्लेटेड बलून. इसलिए अगर आप उनकी वर्ल्ड फोरम पे देखो कि वो क्या कर सकते हैं, लिटरली फॉर नाउ कुछ भी नहीं. अच्छा, वो कुछ नहीं कर सकते का मतलब नहीं कुछ करना नहीं है, बिकॉज ये दो फर्क बातें हैं. इस वक्त कुछ ना कर पाने का मतलब वो जो यासीन बता रहा था ना कि फिर अल्हम्दुलिल्लाह आराम से बैठ जाओगे, हो ही नहीं सकता कुछ. That's what I'm saying. We still have to put an effort. We still have to sacrifice. We still have to try. We still have to strive hard. But कुछ कर पाए हैं ना कर पाए, that's not the criteria. Because अगर कुछ नहीं कर पाएंगे तो मेरे और आपकी living memory में कभी कुछ हुआ नहीं, और मैं आपको guarantee से कह रहा हूँ कि हमारी living memory में कुछ होना भी नहीं. But that's not what Allah Taala wants from me and you. Allah Taala चाहते हैं कि मैं और आप उसके लिए effort करें, क्योंकि करना अल्लाह रब्बुल इज्जत की मदद के बगैर होना ही नहीं है. बट उस मदद के आने के लिए, उन फरिश्तों की हेल्प के लिए, देयर इज अ बैकग्राउंड दैट वी हैव टू फुलफिल. देयर इज अ एवोल्यूशनरी प्रोसेस दैट द उम्मा हैज टू फुलफिल बिफोर इट हैपेंस. अल्लाह मदीना नहीं खोलते जब तक 3 साल के लिए वो 100 के से कम दीवाने हैं. उनको 3 साल के लिए सोशल, इकोनॉमिक, पोलिटिकल हर किस्म का बॉयकॉट किया. ला इलाहा इल्लल्लाह. शेबे अबी तालिब की स्टोरी पढ़ो तो भाई, कि वहां पे सहाबा के साथ क्या हो रहा था, अल्लाह के नबी सल्लम की क्लोज फैमिली कैसे सफर कर रही थी. तो वो एवोल्यूशनरी प्रोसेस के बगैर ही मदीना खुल जाएगा नहीं. नोबडी इज गोइंग टू हेल्प अस. तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तुम्हारे आपस के जो इख्तलाफात हैं, तुम्हारी जो आपस की चपकलशें हैं, उसकी वजह से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तुम्हारी स्ट्रेंथ को खत्म कर दिया है. एंड यू विल नॉट हैव स्ट्रेंथ. अच्छा, अब यहां पर बंदा सोचता है कि यार मैं आपस के इख्तलाफात वी सो डिफरेंट. अगर आप मुसलमानों को देखो तो हम इतने डिफरेंट हैं. अगर आप वो नॉर्थ में टर्की, सेंट्रल एशिया देखो, फिर ना पाकिस्तान, इंडिया देखो, फिर राइट पे जाना शुरू कर दो, साउथ ईस्ट एशिया देखो, लेफ्ट पे जाके अफ्रीका देखो, भाई उम्मत ने इकट्ठे कैसे होना है? तो पहली बात यह कि इकट्ठे होने की बुनियाद क्या होगी? तो अल्लाह रब्बुल इज्जत कुरान में खुद फरमा रहे हैं, या अय्युहन नास इन्ना खलकनाकुम मिन ज़करिन औ उन्था वजअलनाकुम शुउबन वक़बाइल लितअारफू. ये जो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मर्दों और औरतों को, फिर एवरी सिंगल मर्द और एवरी सिंगल औरत को मुख्तलिफ पैदा किया है. कहां तक कि आपस में फिंगरप्रिंट मैच नहीं होता, आपस में आपका आईबॉल का अंदर का जो डिजाइन है वो मैच नहीं होता. तो भाई वो एक एक सेल के लेवल पे डिफरेंट है. इंटायर डीएनए का जो मेकअप है वही डिफरेंट है. कोई एक इंसान भी दूसरे ऐसा नहीं हो सकता. तो फिर इसका मतलब है वी हैव टू अंडरस्टैंड व्हाट इज मेंट बाय यूनिटी. तो अल्लाह रब्बुल इज्जत इस आयत को कंप्लीट कैसे करते हैं? इन अकरमकुम इंदल्लाही अतकाकुम. कि भाई ये जो रंगो नस्ल का फर्क है ना, ये जो कबाइल का फर्क है, ये जो नेशनैलिटीज का फर्क है, दैट्स नॉट व्हाट अल्लाह ताला इज लुकिंग एट. कि भाई कौन से सुपीरियर है? बिकॉज अगर हम कहें ना 58 में उम्मा को लीड किसने करना है, तो हम कहते हैं भी वो कौन कर सकता है? सऊदी कर सकते हैं या टर्की कर सकते हैं. आई थिंक अ लॉट ऑफ दैट वुड हैव टू डू बी हरम किसके कंट्रोल में है, तो एमबीएस ने करना है. बट दैट्स नॉट द पॉइंट. अल्लाह रब्बुल इज्जत ने क्राइटेरिया शुरू में मैंने कहा था कि भाई अल्लाह की रस्सी पकड़नी है तो क्राइटेरिया अल्लाह रब्बुल इज्जत है. और अल्लाह कह रहे हैं कि भाई इन सारों में व्हाट इज इट दैट आई एम गोइंग टू लुक एट एंड व्हाट इज इट दैट द उम्मा वुड हैव टू एग्री ऑन, वो दैट इज इन अकरमकुम इंदल्लाही अतकाकुम. कि तुम में से जो सबसे अतका है, that's the most pleasurable in the eyes of Allah Rabbul Izzat, wo jiska sabse zyada ikram hai. So agar hamara criteria rab nahi hai aur agar hamara criteria dekhne ka Allah Rabbul Izzat ka criteria nahi hai, to then we not going to get to the right outcome. Acha, despite that phir bhi hum kehte hain ki yaar itne alag alag hain, kaise ummat ikatthi hogi, kaise hogi, wo Allah ki rassi ko bhi kaise pakdenge. So there's a misconception that I have to clear first. There's unity and then there's uniformity. यूनिफॉर्मिटी क्या होती है? हाँ, तो चलो स्कूल यूनिफॉर्म से एग्जांपल ले लेते हैं. अगर पिछले 150 साल की हिस्ट्री पढ़ो इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के बाद, आपको ऐसे वर्कर्स चाहिए थे जिनके दिमाग ना चलते हों. वो असेंबली लाइन प्रोडक्शन में सुबह सुबह आए और आपकी गाड़ी के होंडा के बस नट कसें और टायर आके जाए, नट कसें और टायर आके जाए. तो इसके लिए उन्होंने एक स्कूलिंग सिस्टम बनाया. उस सिस्टम में सारे यूनिफॉर्म है, सारे एक ही जैसा यूनिफॉर्म पहन के आते हैं, सारे सुबह 7 बजे उठते हैं, सारे 7:45 बजे स्कूल पहुंचते हैं, सारे पहला पीरियड सेम पढ़ते हैं. समझ आ रही मैं क्या कह रहा हूं? That's like uniformity. Unity kya hai, but that's different. Uniformity is the state of always having the same form, manner or degree. Uniformity implies that everyone is alike, so there is no room for differences. Ab hum kehte hain ummat ikatthi honi hai na, aur ek Quran pe ikatthi honi hai.
और एक अल्लाह के नबी सलाम पे इकट्ठी होनी है का मतलब ऑल ऑफ अस हैव टू बी अलाइक, कोई प्रोटोटाइप है जिसपे सारों ने पूरा उतरना है। बस वो तो इंसानियत के, मैंने कहा ना, एक एक माइक्रो लेवल पे उसके उंगलियों के पोरे से लेकर उसके डीएनए मेकअप से इख्तलाफ हो रहा है। यूनिफॉर्मिटी तो हो ही नहीं सकती है। सो यूनिफॉर्मिटी कभी जिंदगी का मकसद ही नहीं था कि सारे एक जैसे हो जाएं। इसीलिए अल्लाह रब्बुल इज्जत बहुत कम यूनिफॉर्मिटी पे जाती है। फॉर एग्जाम्पल, हज करने जाते हो ना तो आप कहते हैं आप रंग नस्ल कहां से आए हो, लंबे हो छोटे हो, अमीर हो गरीब हो, सारे दो चादरों में आओगे, थक मेरे सामने खड़े हो जाओ। और वो अकल और शऊर के खिलाफ पूरा सफर है। इसीलिए एक रड़े मैदान में जाके बैठ जाओ, क्या करना है कुछ भी नहीं करना। बट उसके अलावा नॉर्मली यू डोंट सी यूनिफॉर्मिटी। जो मकसद है वो यूनिफॉर्मिटी नहीं है, मकसद यूनिटी है। एंड यूनिटी रेफर्स टू द यूनियन और हार्मनी ऑफ अ ग्रुप ऑफ पीपल। व्हेन देयर इज यूनिटी पीपल टेंड टू टॉलरेट एंड एक्सेप्ट डिफरेंसेस, क्योंकि उस यूनिटी की बुनियाद क्या है। तो मैंने शुरू में क्या कहा था, क्या है बुनियाद? अल्लाह रब्बुल इज्जत है। और अल्लाह रब्बुल इज्जत क्या देख रहे हैं? अतकाकुम, भाई मेरा गोरा रंग तो नहीं देख रहे और मेरा लिबास तो नहीं देख रहे कि जी मैं इस लिबास में हूं तो मैं ज्यादा मोतबर हूं तो इसलिए मेरी ज्यादा सुनी जाएगी। नहीं भाई, इट्स रेलेवेंस। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत हमसे चाहते क्या है? वो यूनिटी चाहते हैं और यूनिफॉर्मिटी नहीं चाहते हैं। बट यहां पे एक प्रॉब्लम है, वो मिसकंसेप्शन क्यों हमारे अंदर आई है? बिकॉज हमें ऐसा वेस्ट की तरफ से माहौल माशरा दिया गया है जिसकी वजह से ये क्रिएट होती है। अच्छा, यूनिफॉर्मिटी क्रिएट कैसे करो? तो यूनिफॉर्मिटी क्रिएट करने का, यानी कि अगर आपने सारी आर्ग्यूमेंट इस बात पर बिल्ड की थी कि यूनिफॉर्मिटी होनी चाहिए, हेंस देयर आर नो डिफरेंसेस, तो उम्मत सारी इकट्ठी हो जाएगी। तो डिफरेंसेस अगर यूनिफॉर्मिटी की बेसिस पर खत्म करने थे और उसको अवॉइड करने के सिर्फ दो पॉसिबल रास्ते हैं। उसमें से पहला रास्ता पता है क्या? रिमूव द कैपेसिटी टू थिंक एंड अंडरस्टैंड। ना बंदों को सोचने की समझने की सलाहियत दो, ना ही वो किसी डिफरेंस पे जा सकें। बाय द वे, ये हो सकता है कि लोगों के अंदर से सोचने समझने की सलाहियत ही खत्म कर दो? ये हो सकता है? इट कैन। इसके लिए आपको थोड़ा सा नॉम चॉम्स्की हजरत को पढ़ना पड़ेगा। वो जो बात करते हैं मैन्युफैक्चरिंग कंसेंट, पीपल विल ऑलवेज बी डिफरेंट बाय डिजाइन अनलेस यू मैन्युफैक्चर कंसेंट। लेकिन हम सारे क्या है? फ्री सोल्स, अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि हम पढ़े लिखे हैं, हम एजुकेशन है, ओ लेवल्स, ए लेवल्स, मैट्रिकुलेशन, कोई डॉक्टर है, कोई इंजीनियर है, भाई बड़े पढ़े लिखे लोग हैं हम। हाउ वुड यू मैन्युफैक्चर कंसेंट? तो इसके लिए सिर्फ एक ही तरीका है, और वो क्या करो? कंट्रोल द इनपुट्स टू द थिंकिंग प्रोसेस। क्या देख रहे हो और क्या सुन रहे हो, दैट्स वेयर द मास मीडिया एंड मार्केटिंग कम्स इन। हम सारे अल्हम्दुलिल्लाह इतने फ्री हैं कि मैं कहता हूं ना, मास मीडिया से पहले पूरी दुनिया का अपना कल्चर था, अपना लिबास था, अपना खाना था। अब सारे वो क्या कहते हैं, लेवाइस मेड इन सैन फ्रांसिस्को, लेकिन सारे पहनते हैं। क्यों? इसलिए कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं फ्री सोल हूं। सलवार कमीज क्या है? वो सब स्टैंडर्ड है। हाँ, ये किस्सा का मौलवी है जो बंद करना चाह रहा है हमें डब्बे में? भाई खुले रहो। लेकिन मैं तुम्हें मिसाल देता हूं, हम इतने फ्री हैं कि जिस वक्त हमें इसराइल का बॉयकॉट करना था, या हर कंपनी जो इसराइल को बेनिफिट दे रही है डायरेक्टली इनडायरेक्टली, इसको बॉयकॉट करना है, तो हम सिर्फ ग्रॉसरी करने जाते हैं। और ग्रॉसरी करने जाते हैं यहां से लेके वो वहां तक, एक लंबी शैम्पूज की हर रंग नस्ल की बोतल पड़ी होती है, लेकिन उसको जब घुमाओ तो उसके पीछे यू होता है, यूनिलेवर। बंदे को समझ नहीं आती, भाई यूनिलेवर से बाहर कैसे निकलूं? दैट्स हाउ यू मैन्युफैक्चर कंसेंट। हमें लग रहा है हम फ्री हैं, लेकिन हम फ्री नहीं हैं। तो वो लिबरल वर्ल्ड ऑर्डर जो आपको दिखा रहा है कि तुम असल में आजाद हो, तुम्हारे से बड़ा गुलाम कोई नहीं है। सो आई डोंट हैव द टाइम और लग्जरी टू गेट इनटू दैट डिबेट कि मटीरियलिज्म से इंसान को फायदा होता है कि नहीं, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग इंप्रूव होता है कि नहीं। देयर आर मेनी आर्ग्यूमेंट्स अगेंस्ट दैट, बट यहां पे भी मैन्युफैक्चर्ड कंसेंट। हमें लगता है कि अच्छी गाड़ी ले लूंगा, अल्हम्दुलिल्लाह फोन हो जाएगी, थोड़े से और पैसे कमाऊंगा, फोन अच्छा ले लूंगा तो गेम ऑन हो जाएगी, गेम कभी ऑन नहीं होनी है। सो दैट्स वन वे ऑफ मैन्युफैक्चरिंग कंसेंट। एंड अनफॉर्चुनेटली कि हम ऐसे माशरे का आउटकम है, हमें समझ नहीं आती है। एंड हेंस जब डिफरेंसेस होती है ना, तो हमसे बर्दाश्त नहीं होता। वो जो ट्रू लिबरल ऑर्डर है ना, वो अल्लाह के नबी सलाम ने दिया है, जहां पे वाकई इंसान सोच समझ सकता है, जहां पे वाकई वो इज फ्री टू थिंक अबाउट द रियलिटी। इसलिए अल्लाह रब्बुल इज्जत पूरे कुरान में कहीं फोर्स नहीं करते अपना आप, ला इकराह फिद्दीन, इस दीन में किसी पर जबर नहीं है। अफला ताकिलून, अफा हसबतुम अन्नमा खलकनाकुम अबसा, क्या तुम गुमान करते हो तुम्हें बेकार पैदा किया था? हाँ, कि तूने वापस नहीं लौटना, तू अपने बारे में सोचता नहीं है कहां से आया और कहां जा रहा है। भाई ऐसा कौन सा ओपननेस है? और कोई ऐसा ऑर्डर है ही नहीं जो आपको इतना खुला छोड़ दे। देयर इज नो कंपल्शन इन दीन, इट रियली वांट्स यू टू थिंक, इट रियली वांट्स टू एक्ट आउट ऑफ योर ओन फ्री विल। इसलिए आउटकम जन्नत है। कोई इतने चैलेंजेस, उसके बावजूद ये रब की मान के चले, जन्नत से कम इसका कोई दर्जा हो ही नहीं सकता।
बट अगर रब के पूरे निजाम को देखने के बाद भी अफला तअक्लून, तेरे दिमाग में अकल में कहीं बात नहीं पड़ रही, तू अंधा है क्योंकि आंखों का अंधा है, दिल का अंधा है, तो फिर तेरे लिए जहन्नुम है। You've got to be very clear about that. That's one way कि यूनिफॉर्मिटी क्रिएट कर दो, डिफरेंस है ही नहीं सारी दुनिया। अच्छा बाय द वे उसके पीछे वो कैपिटलिस्ट को क्या फायदा होता है, भाई सारे उनका सेलफोन खरीदो ना, सारे उनकी चिप्स खरीदो, किसी और को क्यों आने दो। अच्छा ये क्योंकि फ्री वर्ल्ड है तो हम फिर फ्रीडम के नाम पे, अभी वो ब्लिंकन क्या कहते हैं, हमने फॉरेन मीडिया को बैन इसलिए किया, वी वांट टू प्रोटेक्ट फ्रीडम ऑफ स्पीच, एंड वी सो स्टूपिड इनफ टू एक्सेप्ट दैट लॉजिक, क्योंकि हमारा अपना दिमाग काम ही नहीं करता। अल्लाह के नबी सलाम ने असल फ्रीडम दी थी। दूसरा तरीका अनफॉर्चुनेटली इज कि भाई थिंक एंड अंडरस्टैंड। मैंने कहा ना हम फलस्तीन के बारे में जज्बाती सिर्फ इसलिए हुए हैं कि सोशल मीडिया ने हमें दिखा दिया है, ना दिखाते हम चल मौल मिठे चौल अपनी जिंदगी में बिजी रहते। हाँ मुझे बताओ अभी बिरयानी कहाँ मिल रही है, किस जगह अच्छी बिरयानी मिलती है, मैं वहीं जाके खाना खाया ही नहीं इसलिए ताकि तुम लोग मेरे पे इल्जाम ना लगा सको कि भाई अच्छा नहीं है, हो सकता अच्छा हो सकता बुरा हो। द सेकंड थिंग आई वुड डू इज कि अगर अनफॉर्चुनेटली उनके हाथ से निकल गया, क्योंकि पहले मेन स्ट्रीम मीडिया उनके कंट्रोल में था, वो निकल गया तो अब क्या करना है, सो देन दे विल रिमूव द कैपेसिटी टू एक्सप्रेस एंड एक्ट डिफरेंटली। भाई नजर तो आ गया, समझ भी आ गया कि ज्यादती हो रही है। वो मैं एक स्कॉलर को सुन रहा, जर्नलिस्ट को सुन रहा था, उसने कहा इन ऑर्डर टू रियलाइज इट्स अ जेनोसाइड यू डोंट नीड टू डू पीएचडी इन मिडल ईस्टर्न स्टडीज, यू जस्ट नीड टू हैव अ हार्ट, दैट्स इट। तो अगर वो समझ आ गया ना तो पहली दफा उनके हाथ से बात निकल गई, सो देन दे विल एक्ट हाउ, एक्सप्रेस एंड एक्ट डिफरेंटली। तो अब सोशल मीडिया बैन होंगे, अब शैडो बैनिंग होगी, अब अकाउंट सीज होंगे, नाउ दे विल कम विद ऑल देयर फोर्स ऑफ अ लिबरल रूल बेस्ड ऑर्डर एंड देन दे विल ट्राई टू यूनिफॉर्म। यहां पर मैं कहता हूं डंडा चलता है भाई, इसीलिए वो डंडा लो। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जब कहा ना कुरान में कि जिहाद की तैयारी करो, भाई जिहाद की तैयारी क्यों करो, बिकॉज कोई ऐसा बंदा आके तुम पे अपना फोर्सफुली नजरिया इन्फोर्स ना कर दे, क्योंकि वी आर फ्री सोल्स, ला इकरा हफिद्दीन। मैं किसी काफिर को जबरन मुसलमान नहीं बनाऊंगा, बट कोई मुसलमान जबरन काफिर भी नहीं होगा, ना माइंडसेट में ना अमल में। बट देन दे विल डू व्हाट, दे विल क्रिएट एन आइडियल, वो मैंने ऊपर बताया मैन्युफैक्चर हो चुका है भाई, यही आइडियल है, कोई उस आइडियल के बगैर सोचे No, you can't think because वो कहेंगे तुम stupid हो, हाँ तुम्हें समझ ही नहीं आ रही है, and then they will force people into conformity and then they will penalize deviant behavior, फिर आप पे sanctions लगेंगे। ready हो जाना अभी उन sanctions के लिए, अभी उसके लिए अगर ready नहीं हो तो कभी हल नहीं होगा। but ये जो सारा हमारे सामने system create किया जाता है उसके बदले में अल्लाह रब्बुल इज्जत क्या offer कर रहे हैं, वो जो शुरू में क्या हुआ, अतसमू बिहब्लिल्लाह, भाई अल्लाह के निजाम को समझना होगा, यू विल हैव टू एक्सेप्ट इट विद हार्ट। और हमारा हाल पता है क्या है, हमारे से ये क्यों नहीं होता, ये सारा समझ आने के बावजूद, क्योंकि हमने दिल से ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा नहीं है। नहीं तो वो मेरे उस्ताद थे, वो कहते थे दो कदम जन्नत, पहला नफ्स पे दूसरा जन्नत में, पीरियड, इतना आसान है। लेकिन हमारे से नफ्स पे कदम दिया नहीं जाता, इसीलिए अभी भी मैकडोनल्ड्स का बर्गर छोड़ा नहीं जाता, भाई हो गया जिहाद हमसे, देयर इज अ ग्राउंड रियलिटी टू इट, वो तो कर लो। अब वो क्यों है, बिकॉज़ यू नॉट रियली ला इलाहा इल्लल्लाह पे, मोहम्मद रसूलुल्लाह, भाई वो मोहम्मद रसूलुल्लाह जिनके दिल में उतरा था ना, वो तपती रेत पे लेट के कहते थे अहद, वो कहते थे ऐसा सुरूर है ना उस अहद में कि वो वैसा कभी जिंदगी में मिला नहीं है। सो वी हैव टू एक्सेप्ट द फैक्ट कि भाई कॉमन गोल्स एंड कॉमन डेस्टिनेशंस पर इत्तेहाद होगा, ये नहीं होगा कि अल्लाह रब्बुल इज्जत मेरा और आपका रंग नस्ल सारा यूनिफॉर्म करते तो उसके बाद होता, वो मुमकिन ही नहीं है, नेवर हैपेंड इन हिस्ट्री। एंड बाय द वे इवन खिलाफा, ये मैं कहता ना ज्योग्राफिकल बाउंड्रीज, 58 कंट्रीज, ये मुस्लिम बाउंड्रीज हटा दो और सारों को इकट्ठा कर दो, ये हिस्ट्री में था कब, अली अज़ला तो अनो खुलफाए राशिदीन का दौर है ना, तीन स्टेट्स थी उस वक्त भी। ब्लंटली नीड टू नो योर हिस्ट्री, आप कहते हो उमैयद, अब्बासिद, सल्तनत उस्मानिया, जाके हिस्ट्री पढ़ो, सल्तनत उस्मानिया की जो कौन सी उम्मत इकट्ठी थी भाई। हाँ उस वक्त डिस्पाइट कि भाई ये पॉलिटिकल डिसीजन है कि कैसे कंट्रोल करना है, डेमोक्रेसी होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए, आई वांट टू गेट इनटू दैट डिबेट, बट उस वक्त भी डिविजन्स थी, बट वो दिलों में नहीं थी या प्रेडोमिनेंटली नहीं थी, अगर थी तो वो डिसाइडिंग फैक्टर नहीं थे, अब डिसाइडिंग फैक्टर है। हम जब तक रियलिस्टिकली इस सारी सिचुएशन को असेस करके अप्रोच नहीं करेंगे, विल नेवर अंडरस्टैंड कि मुसलमानों में इख्तलाफ क्यों है। एंड बाय द वे If you enter into Islam, तो Islam आपसे तकाजा क्या करता है, Because you जो कहते हैं ना Islam सबका दीन है, universal दीन है, अल्लाह के नबी सल्लम वो रब्बुल आलमीन, ये रहमतुल लिल आलमीन, आपके आने के बाद there is no way any person alive on planet earth can have a different ideology। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुम इस्लाम दीना, अल्लाह ताला ने इस्लाम को चुन लिया तुम्हारे लिए। बट इस्लाम में अल्लाह के सामने सरखम करने का मतलब क्या है, का मतलब ये नहीं है
सो व्हाट शुड अ पर्सन डू अबाउट देयर कल्चरल आइडेंटिटी. भाई मैं इंडोनेशियन हूं, मलेशियन हूं, मैं पाकिस्तानी हूं, मैं इंडियन हूं, मैं अफ्रीकी हूं, अमरीकी हूं, क्या करूं, मेरा दीन मुझसे क्या तकाजा करता है. तो दीन बाय द वे, डू वी वॉक अवे फ्रॉम इट और अडॉप्ट अ न्यू वन एज अ मुस्लिम. आइडेंटिटी अपनी पिछली सारी छोड़नी है और कोई नई आइडेंटिटी अपनानी है. तो वो जो है ना, वअतसिमू बिहब्लिल्लाह, अल्लाह की रस्सी को थाम लो और उस पर इकट्ठे हो जाओ. तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कोई मुस्लिम कल्चर नहीं किया. ये सलवार कमीज ये सब कॉन्टिनेंट है, ये दीन नहीं है. अपना सतर ढांपना दीन है, हया के तकाजों को पूरा करना दीन है. तो वो मलेशिया में फर्क हो रहा होगा, वो इंडोनेशिया में फर्क हो रहा होगा, वो टर्की में फर्क हो रहा होगा. नो प्रॉब्लम एट ऑल, नो प्रॉब्लम एट ऑल. मैं क्या कुजीन ले रहा हूं, मैं क्या खा रहा हूं, मैं क्या पी रहा हूं, मैं कैसे काम कर रहा हूं, ये सब अल्लाह ने कहा भाई तेरे पे है. वह आयता से मुंह हब्लिल्लाह का मतलब ये है ही नहीं. यू आर नॉट सपोज टू बिकम वन कल्चर. एंड इन फैक्ट मैंने अभी इस मल्टी कल्चरिज्म इस्लाम का काउंटर पार्ट वेस्ट में तुम्हें दिखा दिया है. अगर किसी को अकल शऊर है वो समझ आया होगा, नहीं आया तो कोई बात नहीं, बहुत सारी बातें और भी समझ नहीं आई. कि वो मैं कह रहा हूं ना कि वो जो कहते हैं ना जी सारों के लिए हमारा निजाम, बट वो सारों के लिए यू फ्री टू डू वट एवर यू वॉन्ट एज लॉन्ग एज यू नॉट गोइंग अगेंस्ट अस. कि मेरी कंपनी की सेल्स को हर्ट ना करे तो फिर तुम कर सकते हो, लेकिन अगर मेरी कंपनी की सेल्स हिट होंगी तो फिर कोला नहीं, फिर वो आई डोंट नो क्यों हुआ था, बट फिर हमारा जो नेक्स्ट कोला है फिर वो उसका जो मालिक है ना उसको जेल में जाना पड़ेगा थोड़ी देर के लिए. फिर उसकी रीप्रोग्रामिंग करनी पड़ेगी कि भाई तू फ्री है कोला बेचने के लिए बट हमारी कोला को ना छेड़ी. हाँ, दस द मल्टीकल्चरलिज्म जो हमें ऑफर की जा रही है, बल्कि हम इतना स्टूपिड है हमें कहां पता लगता है. तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जो इस्लाम ऑफर किया है वो उस सारी मल्टीकल्चरलिज्म को डिनाई नहीं कर रहा. इसलिए अल्लाह बहुत क्लियरली कुरान में क्या फरमा रहे हैं, तो अल्लाह फरमाते हैं वमिन आयातिही, एंड दैट्स लाइक सो अमेजिंग. स्टार्ट ही कर रहे हैं ये मेरी निशानियों में से है क्या, खल्कुस समावाती वल अर्द. वो रब जिसने क्या जिक्र किया, पूरी आसमान पूरी कायनात की तखलीक का जिक्र किया कि ये मेरी निशानी है, वही रब क्या कह रहा है, वख्तिलाफ़ुल्सिनतकुम वअल्वानकुम, ये तुम्हारी जुबानों का फर्क होना. कोई उर्दू बोल रहा है, कोई अंग्रेजी बोल रहा है, कोई पंजाबी बोल रहा है, कोई इंग्लिश बोल रहा है, ये क्या है, ये अल्लाह की निशानियों में से है. वअल्वानकुम और तुम्हारे कलर्स का डिफरेंस होना, ये अल्लाह की निशानियों में. वो रब जो अपनी पूरी कायनात की तखलीक को अपनी निशानी बता रहा है, वो मेरे और आपके मुख्तलिफ होने को भी अपनी निशानी बता रहा है. तो वो निशानी तो कभी प्रॉब्लम थी नहीं. इसीलिए अल्लाह क्या फरमा रहे हैं, इन नफी ज़ालिका लआयातिल लिलआलिमीन, ये पूरे जहानों के लिए इसके अंदर वो क्या है, इस डाइवर्सिटी में रब की निशानी है. हम ये कहते हैं ना फिंगरप्रिंट मैच नहीं होता तो बड़े खुश होते हैं, इसलिए जाके उसको एज अ इंडिकेटर ऑफ आइडेंटिफाइंग ह्यूमंस. तो ये रब का कमाल है. तो मेरे और आपकी जुबान का मुख्तलिफ होना उसी रब का कमाल है. जिसने आईबॉल मैच नहीं होने दिया उसी ने जुबान मैच नहीं होने दी, उसने रंग मैच नहीं होने दिया, उसी ने सूरत मैच नहीं होने दी. इसका मतलब है कि अगर उसने नहीं होनी दी तो मकसद भी नहीं था. ये बहुत रीसेंट फिनोमेना है वर्ल्ड हिस्ट्री में पोस्ट मैस मीडिया के हमारे अंदर ये फीड किया गया और यहां तक फीड किया. वो कहते हैं ना तेरी ख्वाहिश है कि तेरी ख्वाहिश हो पूरी, मेरी ख्वाहिश है कि तेरी ख्वाहिश बदल जाए. वो हमें याद ही नहीं रहा कि हम किस नबी के उम्मती हैं. वो जिन ख्वाहिशों के पीछे, जिस माइंडसेट के पीछे, जिसकी जगह लगे हुए हैं, वी डोंट इवन रियलाइज. एंड एवरी सिंगल पर्सन थिंक्स आई एम फ्री. हाँ, जिस वक्त मैं जाके शॉपिंग करता हूं, मंथली ग्रोसरी करने जाता हूं, मेरी मर्जी, जो मर्जी ट्रॉली में डालू नॉन डालू, नहीं भी तेरी मर्जी नहीं है. बिकॉज अगर तेरी मर्जी थी तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसको अपनी निशानी बताई ये मुख्तलिफ होना. ये कैसे हुआ, पूरी दुनिया में कोक बिकती है, भाई लस्सी कहां गई. You need to understand that. You need to be clever enough and smart enough to understand that कि वो diversity जिसको रब ने अपनी निशानी बताया, जिस वक्त वो diversity दुबई जा रही है manufactured consent के through, then it's going against the concept of me being a human. Because अल्लाह ताला ने मुझे ऐसा design नहीं किया. इसलिए अल्लाह के नबी सल्लम जब मदीना मुनव्वरा पहुंचते हैं ना, तो वहां पर Ethiopian slaves हुआ करते थे और उनके अपनी स्पोर्ट्स थी. तो वो Ethiopian slaves कैसे खेलते थे, वो स्पीयर्स को पकड़ के, there would be a dance that they would be doing, और वो शोर मचाते थे और हल्ला गुल्ला करते थे और वो उनके कल्चर का पार्ट था. अल्लाह के नबी ने सातो सलाम एक दिन मौजूद थे तो मस्जिद नबी के सहन में, एंड यू नीड टू बी अवेयर ऑफ कि भाई क्या हो रहा है. मस्जिद नबी के सहन में उन्होंने वही अपना वो प्ले शुरू कर दिया. भाई अब स्पीयर्स को पकड़ना हलाल है, बिल्कुल हलाल है, और अपनी फिजिकल बॉडी को मूव करना, फॉर एग्जाम्पल अगर मैं यूनू करता रहूं तो हलाल है, बिल्कुल हलाल है, भी हराम नहीं है क्योंकि हराम होने के लिए दलील चाहिए. तो वो अपना वो फिजिकल मूवमेंट कर रहे थे तो कौन जागा होगा, नाम लो उमर रज़ी अल्लाह अन्हु, ये क्या होने लगा है. तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उमर को रोक दिया. एंड इन फैक्ट हदीस में क्या आ रहा है, अल्लाह के नबी फरमाते हैं
कि टेल टू दीज इथियंस प्ले योर गेम सन्स ऑफ इथियोपिया सो दैट द ज्यूज एंड द क्रिश्चियंस नो दैट देयर इज फ्लेक्सिबिलिटी इन आवर रिलीजन। ये दीन का मकसद नहीं था कि उनकी कल्चरल सेलिब्रेशंस का अंदाज अगर फर्क था तो दीन इस्लाम उसको स्नैप डाउन करने आ जाए। फिर एक और हदीस में आता है कि लेट देम डू इट दैट द ज्यूज मे नो दैट देयर इज फ्लेक्सिबिलिटी इन आवर रिलीजन वेरिली आई हैव बीन सेंट विद अ नेचुरल लीनियंट रिलीजन व्हिच इज इंसान की नेचुरल डिस्पोजिशन। जहां पे डाइवर्सिटी है दीन उसको कभी भी प्रॉब्लम के तौर पर नहीं पेश करेगा। एंड देन वो उसके सामने अल्लाह के नबी के हदीस सबने सुनी है, ऑल मैनकाइंड इज फ्रॉम एडम एंड ईव, सब आदम की औलाद है, एंड एन अरब हैज नो सुपीरियरिटी ओवर नॉन अरब एंड अ नॉन अरब हैज नो सुपीरियरिटी ओवर एन अरब, क्योंकि ये बुनियादी नहीं है, ये बुनियादी नहीं है सुपीरियरिटी। इन अकरमकुम इंदल्लाही अतकाकुम। अब सवाल ये पैदा होता है कि भाई यूनिटी होगी किस बुनियाद पर? तो यूनिटी बुनियाद, तो वो कहते हैं कि यूनिटी की जो बुनियाद है वो अगर एक अल्लाह है और एक नबी है और एक किताब है और एक किबला है तो एक उम्मा क्यों नहीं हो सकती? इसलिए वन उम्मा, ये एक उम्मत क्यों नहीं हो सकती? बिकॉज हमारी सारी यूनिटी की डिस्कशन में कहीं रब आता ही नहीं है, रब साइलेंट है। अल्लाह के नबी सलाम उनके अखलाक, उनका रहन सहन, उनका किरदार वो आता ही नहीं है। सारी पॉपुलेशन परेशान है कि यार कैसे इकट्ठे होंगे, पूछो सीरत पढ़ी है नहीं। जब आपको पता ही नहीं है कि अल्लाह के नबी सलाम थे कौन, तो देन हाउ आर यू गोइंग टू आंसर द क्वेश्चन कि भाई उम्मत कैसे बनेगी? ना किताब का पता, ना किताब वाले का पता, ना किताब के भेजने वाले का पता, तो हाउ आर गोइंग टू बी यूनाइटेड? हाँ शुक्र है किबला का पता है, क्योंकि वो भी बताना होता है ना कि भी हो के आए हूं हरम से, बता सेट, उससे ज्यादा किबला का भी नहीं पता कि इसका क्या मकाम है। हेंस वो जो हम पाकिस्तानी कैंची लेके गुलाफ काबा काट रहे होते हैं ना कि अपनी कब्र में साथ लेके जाएंगे और इंशाल्लाह बख्शे जाएंगे, भाई ये गुलाफ से क्या करना है? इसका तकद्दस, ये पत्थर तो इससे पहले कोई और पत्थरों का काबा बना हुआ था। काबा उस जगह की निशानदेही है जिसमें मेरे रब की तजल्लियात आ रही हैं, दैट्स ऑल, नथिंग टू डू विद द बिल्डिंग। लेकिन हम इतने सुपरफिशियल हैं कि हम बस वही बरकत चाहते हैं, भाई दिल चाह रहा है ले लो, पर इससे मसला हल नहीं होगा। अपनी कब्र रोशन करने के लिए इन अकरमकुम इंदल्लाही अतकाकुम, यू विल हैव टू हैव तक्वा इनसाइड योर हार्ट। अच्छा फिर अभी मैंने ये बनाया क्योंकि तुम लोगों के जहन में चल रहा होगा, ओए कौन सा है, सुन्नी बरेलवी देवबंदी शिया, अभी को मैंने कोई ऐसा यू मैजिकल वॉइंट देना है कि तुम लोगों के सारे मसले हल हो जाएंगे। तो अल्लाह के नबी सलाम ने इस वन उम्मा को क्या चीज अफेक्ट करेगी वो हदीस में बता दिया, तो मेरे और आप पे छोड़ा ही नहीं कि तुम लोग पाकिस्तानी कॉन्टेक्स्ट में कंफ्यूज रहो कि भाई ये मौलवी क्या कहेगा, ये कौन सी वर्जन है, या किसी को ना कि यार मैं इस्लाम वाली वर्जन है, कहते नहीं नहीं फिर भी बता कुछ तो बताना पता लगे। सो अल्लाह के नबी साहब ने व्हाट हर्ट्स यूनिटी इज क्लियरली मेंशन, ही सेड बाय अल्लाह इट इज नॉट द पॉवर्टी अबाउट व्हिच आई फियर विद रिगार्ड्स टू यू। अल्लाह को हमारी गुर्बत, नबी को हमारी गुर्बत का मसला नहीं था कि IMF ने अगर ये सितंबर के एंड तक $1 बिलियन का ट्रांच पास ना किया तो क्या होगा, हाउ विल पाकिस्तानी सर्वाइव, भाई कोई मसला नहीं है, नहीं खाएंगे चॉकलेटें और वाने कुत्ते इंपोर्टेड फूड नहीं खाएंगे, कोई मसला नहीं है, हाँ उसके बगैर ही सर्वाइव कर लेंगे। तो अल्लाह के नबी फरमा रहे हैं मुझे तुम्हारी गुर्बत का मसला नहीं है, बट किस चीज की फिक्र है? आई एम अफ्रेड इन योर केस दैट द वर्ल्डली रिचेस मे बी गिवन टू यू एज वर गिवन टू दोज हु हैड गॉन बिफोर यू, तुम पे दुनिया के दरवाजे खोल दिए जाएंगे। आई डोंट वांट टू गेट इनटू द डिबेट ऑफ कि इस वक्त दुनिया के अमीर तरीन माशरे नेचुरल रिसोर्सेज के एतबार से किसी अंधे को भी पता है कि वो कौन है, हाँ उनके हमारे पास उसका कंट्रोल नहीं है, क्योंकि अगर हम रब को छोड़ के उसी की दी हुई नेमतों को कंट्रोल करने की कोशिश करेंगे, अल्लाह ना अपना आप देंगे ना वो कंट्रोल देंगे, फिर हम भिखारी होंगे कि तेल हमारा है निकाले कोई और फिर वो खुद ही बेचे और फिर वो खुद ही खाए और फिर वो अपनी सिक्योरिटीज में इन्वेस्ट कर दे और फिर हम सोचेंगे प्लीज यार हमारे पैसे में से थोड़ा सा पैसा दे दे कि मैं अपना याच खरीद लूं बस, क्योंकि मेरी अकल ही उधर तक चल रही है, उससे आगे तो उम्मत की फिक्र ही नहीं है। तो अल्लाह के नबी सलाम क्या फरमाते हैं, एंड यू बिगिन टू कम्पीट विद वन अनदर फॉर देम एज दे कम्पीटेड फॉर देम, भाई वो दुनिया के दरवाजे खोल दिए जाएंगे और तुम्हारी पूरी नजर हब्लिल्लाह पे नहीं है, अल्लाह की रस्सी पे नहीं है, वो उस दुनिया पे है कि थोड़ी और मेरे हाथ में आ जाए तो फिर आउटकम क्या होगा। तो अल्लाह के नबी सासन फरमा रहे हैं एंड दीज मे डिस्ट्रॉय यू एज दे डिस्ट्रॉयड देम, तो वो जो एक उम्मत के बनने के ना बनने के अंदर जो सबसे बड़ा बैरियर है वो ये है कि मेरे अंदर फंसी दुनिया हुई है और मैं चाह भी दुनिया रहा हूं, हम ये सोच रहे हैं कि भाई पाकिस्तान से निकले कैसे, कौन सा मुल्क है जो मुझे आसानी से सब कुछ ऑफर कर दे। मैंने कहा वो जर्मन इतने परेशान है, अलग डिबेट है कि वो कहते हैं कि अगर तुम बच्चा पैदा करोगे तो जो बीवी है उसको 9 महीने की छुट्टी, मियाँ को भी 7 महीने की छुट्टी, उसकी डिलीवरी पेड है, सारे मेडिकल पेड है, एजुकेशन भी पेड है, खाना भी पेड है, उसके ऊपर अलाउंस भी मिलेगा, तो उसके बावजूद वो जर्मन बच्चे पैदा नहीं कर रहे और पाकिस्तानियों की सिर्फ एक ही तलब है भाई मुझे बुलाओ, हाँ मुझे मौका दो, मैं यूनिटी के लिए तैयार हूँ।
लेकिन देयर इज समथिंग गोइंग रॉन्ग. ये सब कुछ ऑफर करने के बावजूद उनके कोई गैप नजर आ रहा है. भाई अल्लाह की रस्सी पकड़नी पड़ेगी. वी हैव टू बी वेरी क्लियर अबाउट के मसला कहाँ है और उस मसले में रुकावट क्या है. तो अल्लाह के नबी सल्लम ने क्लियर कर दिया. हाउ डू यू एड्रेस कॉन्ट्रोवर्शियल डिफरेंसेस. तो अभी तक मैं तुम लोग को अच्छी अच्छी बातें कर रहा था. भाई कॉन्ट्रोवर्सीज होंगी. असल मसला ये नहीं है कि कॉन्ट्रोवर्सीज ना हो. भैया जब बंदे मुख्तलिफ हैं तो फिर कॉन्ट्रोवर्सीज भी होंगी क्योंकि एग्रीमेंट नहीं होगा. असल मसला अप्रोच क्या है. तो फॉर एग्जाम्पल वन ऑफ द थिंग्स इज ऑफर्ड इज डिफरेंस इन अकीदा. आई हैव टू मीट एनी इंडिविजुअल इन पाकिस्तान इन द एज ब्रैकेट दैट वी आर राइट नाउ जिसका मसला इस तरह हल ना हो. भाई तीन चीजें हैं बुनियाद. तौहीद कि वो रब एक है, हबलिल्लाह उसकी रस्सी को पकड़ना है, और वो रब मुझसे चाहता क्या, उसने उसने रसालत का पूरा निज़ाम कायम किया है और उस रसालत के निज़ाम ने मुझे बता दिया है कि भाई ये आइडियल है. खुदा के लिए पहले कुछ करने से पहले उस आइडियल को पढ़ लो. अपने नबी की जिंदगी को इतना पढ़ो कि वो रच बस जाए, आपका किरदार मेरा किरदार बन जाए, आपकी सोच गुफ्तार वो मेरी सोच और गुफ्तार बन जाए. अगर मैं वो करने को तैयार नहीं हूं तो आई विल नेवर बी एबल टू सॉल्व द प्रॉब्लम. एंड देन बहुत क्रिटिकल है आखिरा. भाई अगर मेरा असल मकसद आखिरा में कामयाबी है तो प्लीज अपना पेपर सॉल्व करो, दूसरे का पेपर सॉल्व करना छोड़ दो. For God's sake, just focus on के मेरी कबर में मुझसे क्या पूछा जाना है. पूरी उम्मत के सवाल सॉल्व करने की कोशिश ना करो. वो सवाल सॉल्व करना क्यों मैंने अपने दिमाग पे चढ़ाया हुआ है, क्योंकि मैं यूनिफॉर्मिटी क्रिएट करना चाह रहा हूं. यूनिफॉर्मिटी होनी नहीं है, नहीं हो सकती. यूनाइटेड रहने के लिए हमारा तौहीद पे, रिसालत पे और आखिरत पे इकट्ठा होना जरूरी है. अच्छा डिफरेंसेस इन फिक, बिकॉज उसके बावजूद तुम लोग कहेंगे रफा ऐलान करें कि ना करें. डिफरेंस इन फिक, जस्ट मेंशन टू यू वन हदीस. अल्लाह के नबी सल्लम है, जंगे खंदक खत्म हुई है, ही इज गिविंग बैक टू द मेन मदीना सिटी. ही गोज बैक टू हिज होम. अभी अपना आर्मर उतारा नहीं है तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम फुली आर्मर्ड वो पहुंच जाते हैं. और जिब्राइल अलैहिस्सलाम नबी सल्लम से क्या फरमाते हैं कि आप आर्मर उतार रहे हैं जबकि हमें अभी आर्मर उतारने का हुक्म नहीं हुआ. एंड आई एम विद न्यू ग्रुप ऑफ एंजल्स. और बनू कुरैज़ा की तरफ जाना है. वो थोड़ी सी इसके लिए सीरा पड़ी होगी कि अल्लाह के नबी सल्लम सिटी सेंटर में है, टुवर्ड्स द साउथ ऑफ द सिटी बनू कुरैज़ा है. और बनू कुरैज़ा वो आखिरी यहूदी कबीला रह गया जिसने जंगे खंदक में बगावत की थी, कहा कि भी फिनिश ऑफ. तो अल्लाह के नबी सल्लम इस अर्जेंसी को, ये जोहर के करीब का वक्त था, अर्जेंसी को सामने रखते हुए आपने क्या कहा कि एवरीबडी हैज टू गो टू बनी कुरैज़ा और असर की नमाज कोई ना पढ़े मगर बनी कुरैज़ा जाकर. अब तारे के सारे सुनने वाले कौन है, सहाबा. सहाबा ने क्या सुना कि अल्लाह के नबी सल्लम ने क्या फरमाया कि बनी कुरैज़ा जाके असर पढ़नी है. अच्छा वो जारी बात है, जब ग्रुप के तौर पर मूव करना है तो बीच में रुकावट आ जाती है, नहीं जा पाते हैं, तो रस्ते में है और पता है असर कजा हो जाएगी. तो सहाबा में इख्तलाफ हो जाता है. मैं क्यों कह रहा हूं, हाउ डू यू एड्रेस कॉन्ट्रोवर्सीज. तो सहाबा में इख्तलाफ होता है कि अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया, असर कहां पढ़नी है, बनू कुरैज़ा जाकर. तो देयर इज अ ग्रुप ऑफ सहाबा, वो कहते हैं अल्लाह के नबी ने फरमाया बनू कुरैज़ा, हम बनू कुरैज़ा ही पढ़ेंगे चाहे कजा हो जाए. देयर वाज अनदर ग्रुप, उन्होंने कहा कि भाई अल्लाह के नबी का मकसद था जल्दी करो, डिले ना करो, फौरन निकलो. अब डिले हो गए हैं तो अल्लाह ने कुरान में क्या कहा, इन सलात कानतुल मुमिनीना किताबा मौकूता, भाई मुकर्रर वक्त पर फर्ज की गई है तो इसलिए यही पढ़नी पड़ेगी. तो एक ने वहीं पढ़ी ग्रुप ने, एक ने वहां जाके पढ़ी. अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों की नमाज को सही कर दिया. अब यहां पे क्या हुआ, सहाबा हैं, हम सहाबा से बढ़ के नहीं हो सकते. सुनने वाला कलाम किसका है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को सुन रहे हैं. तो यह भी इख्तलाफ नहीं है कि अल्लाह के नबी ने नहीं फरमाया, पर उसके समझने में इख्तलाफ था, पर दोनों नमाजी थे. अनफॉर्चुनेटली हमारे ड्राइंग रूम में बेनमाजी टॉक कर रहे हैं कि भाई रफादान करोगे नहीं करो, मौलवियों ने बड़ी टेंशन डाली हुई है. तो हाउ डू यू एड्रेस कॉन्ट्रोवर्सीज प्रैक्टिकली. भाई अल्लाह को राजी करने के रस्ते पे चलो, कंट्रोवर्सी कंट्रोवर्सी रहेगी नहीं. एंड देन जब वो उसके लिए कॉन्वर्सेशंस हो रही होंगी तो उस कॉन्वर्सेशन का अल्लाह के, अल्लाह ने असूल बता दिया, उदउ इला सबील रब्बिक बिल हिकमा व मौइज़तिल हसना व जादिलहुम बिल्लती हिय अहसन. कि अल्लाह तआला क्या फरमा रहे हैं कि एक दूसरे से जब वो बातचीत कर रहे हो कंट्रोवर्सी, बिकॉज एड्रेसिंग कंट्रोवर्शियल डिफरेंसेस, भाई डिफरेंसेस होंगे, करना क्या है. तो अल्लाह तआला फरमा रहे हैं उदउ इला सबील रब्बिक बिल हिकमा, हिकमत के साथ बुलाओ, विजडम के साथ. आज बेहिकमत, ना इल्म है, ना अकल है, ना शऊर है, ना माशरे का पता है, बट लेकिन नसीहत है. तो क्या करो, वल मौइज़तिल हसना व जादिलहुम बिल्लती हिय अहसन. देखो जब भी दो बंदे कॉन्वर्सेशन कर रहे हैं तीन ही पॉसिबिलिटीज हैं, चौथी पॉसिबिलिटी नहीं है. एक ही है कि मैं उस कॉन्वर्सेशन में कन्विंस हो जाऊं कि बंदा सही कह रहा है, दलाइल की बेसिस पर बात कर रहा है. फिर खुदा के लिए अपनी ग्रुप आइडेंटिटी को छोड़ दो और हकीकत को अपना लो. ये नहीं होता, इसलिए एड्रेसिंग कॉन्ट्रोवर्शियल डिफरेंसेस. दूसरा ये है कि मैं उसको समझा पाऊं कि यार मैं सही हूं वो गलत है, तो वो मान ले तो फिर मसला हल हो सकता है. एक तीसरी पॉसिबिलिटी है कि यार नहीं, हम दोनों नहीं समझा पा रहे, जैसे कि वो सहाबा का ग्रो नहीं समझा पाया ना कि असर यहीं पढ़े कि वहां जाके पढ़े. तो देन लर्न टू एग्री टू डिसएग्री. ये हमसे पाकिस्तानी से होता ही नहीं है. क्यों, यूनिफॉर्मिटी याद रखना.
भाई यूनिटी करने के लिए यूनिफॉर्मिटी क्रिएट करना जरूरी नहीं है. तो तीसरी पॉसिबिलिटी सिर्फ ये है कि आर डिफरेंसेस विल रिमेन बट लिव विद दोस डिफरेंसेस देन. कोई मसला नहीं है. कभी भी मैं यहां सारों से पूछूं नहीं इसके फौरन बाद आई वांट टू ट्रीट यू किस रेस्टोरेंट जाएं, भाई तुम लोग नहीं एग्री करोगे तो या तो भाई मेरे कहने पे जाके दावत खा लो नहीं तो लड़ते रहो और दावत गई. अल्लाह जन्नत की तरफ बुला रहे हैं, अल्लाह कह रहे हैं आ जाओ भाई ये जन्नत ले लो. मैं कह रहा हूं नहीं भाई कौन सी वाली, या अल्लाह मेरी वर्जन कौन सी है, मेरा वाला अपडेटेड है कि नहीं है सॉफ्टवेयर. खुदा के लिए उदउ इला सबीली रब्बिक. और अल्लाह ताला इसी आयत के आगे वो पार्ट यहां पे नहीं मेंशनड, अल्लाह क्या कहते हैं इन रब्बका हुवा अअलम बिमन ज़ल्ल अन सबीली. ओ अल्लाह बहुत बेहतर जानते हैं कि कौन उसके रस्ते से हटा हुआ है. वह हुवा अअलम बिल मुहतदीन. अल्लाह जानते हैं, मेरा काम नहीं फैसला करना कि कौन गुमराह कौन जहन्नमी कौन जन्नती. लर्न टू डील विद डिफरेंसेस इन दैट रिगार्ड. इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लम ने हदीस में फरमाया मुझे पता है असर की नमाज है आज हम 5 मिनट डिले करेंगे कोई मसला नहीं होगा, तुम लोगों ने 5 मिनट मेरे शुरू में खाए थे. सो अल्लाह के नबी सल्लम क्या फरमाते हैं कि वॉन्ट अस बाय सेइंग नो पीपल गो एस्ट्रे आफ्टर बीइंग गाइडेड एक्सेप्ट दैट दे इंडल्ज इन आर्ग्यूमेंट्स, आर्ग्यूमेंट फॉर द सेक ऑफ आर्ग्यूमेंट, जिसका कोई मकसद नहीं है, जस्ट वॉन्ट प्रूव माई सेल्फ राइट. तो अल्लाह के नबी फरमा रहे हैं कि कोई गुमराह हुआ ही नहीं इसके बाद के उनके हदायत मिल जाए इल्ला ये कि वो क्या कर रहे हो दे इंडल्ज इन यूजलेस आर्ग्यूमेंट्स, इसका कोई मकसद नहीं है. तो अल्लाह के नबी सल्लम एक और हदीस में फरमा रहे हैं कि आई गारंटी टू यू अ हाउस इन जन्ना फॉर वन हु गिव्स अप आर्ग्यूइंग इवन इफ ही इज़ इन राइट. सुभानअल्लाह. जन्नत चाहते हैं ना अगर आखिरा की तलाशी है. अल्लाह के नबी कह रहे हैं तुम हक पे थे लेकिन क्योंकि आर्ग्यूमेंट का कोई मकसद नहीं था तो तुमने अपना हक पे होने के बावजूद यू गिव अप. ठीक है, क्योंकि अल्लाह ने कहा मैं जानता हूं कौन हदायत पे है और कौन हदायत पे नहीं है. तो अल्लाह के नबी जन्नत में गारंटी कर रहे हैं. लास्ट थिंग एड्रेसिंग कॉन्ट्रोवर्शियल डिफरेंसेस गोइंग बैक टू द सीरा के अल्लाह के नबी सल्लम क्या करते थे. अल्लाह के नबी सल्लम के पास एक बदू आता है और वो बदू आके अल्लाह के नबी सल्लम से बहुत गुस्से में तकाजा करता है कि वो माल जो अल्लाह ने आपको दिया है उस माल में से मुझे दें, ना कि वो माल जो आपके बाप का है और आपकी माँ का है. सो यू कैन जस्ट इमेजिन कि अगर आप सहाबा हैं तो आपके पारे कहां पहुंच गए हैं. हाँ, कि माँ बाप का ताना दे रहे हैं कि बाप आपके माँ और बाप का माल थोड़ी है, वो माल जो अल्लाह ने आपको दिया उसमें से मुझे दें. तो जब सहाबा की इस जिसने पुरजोश रिएक्शन को अल्लाह के नबी सल्लम देखते हैं तो अगर यासीन की टॉक सुन रहे थे उसके बीच में जब मैं आया था लिखा हुआ था कंपैशन वर्सेस रिएक्शन. शुक्र कोई एक तो जाग रहा है सयाम. हाँ, सो दैट वाज द पॉइंट कि अल्लाह के नबी सल्लम उस सहाबा के रिएक्शन को टोन डाउन करते हैं और कंपैशन के साथ उस बद्दू को पकड़ते हैं और अपने घर के अंदर चले जाते हैं और घर में जाके कहते हैं जो लेना ले लो, जो दिल चाह रहा पकड़ लो. वो बद्दू जब ले लेता है तो अल्लाह के नबी सल्लम उस बद्दू से पूछते हैं कि हैव आई ऑनर्ड यू इनफ. वो कहता है यस यू हैव ऑनर्ड मी, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूल. आप अल्लाह के सच्चे नबी हैं. एंड देन अल्लाह के नबी सल्लम कम्स बैक टू द मस्जिद एंड ही एक्सप्लेन्स टू द सहाबा कि अगर मेरी और इस बद्दू की मिसाल ऐसे है कि जैसे किसी मालिक का ऊंट छुट जाए और वो भाग रहा है और सारे लोग उस मालिक की मदद की नियत से ऊंट के पीछे भाग रहे हैं पकड़ो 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 और वो ऊंट बिदक के और भाग रहा है तो वो मालिक कहता है कि मेरे ऊंट को मेरे पे छोड़ दो मुझे पता है कि इसके साथ क्या करना है. तो वो घास पकड़ता है तो वो ऊंट चलता हुआ वापस आ जाता है. तो अगर मैं तुम पे छोड़ देता तो ये ना सिर्फ ये कि ये इस दुनिया में कुछ ना मिलता उस गुस्ताखी की वजह से वो ईमान से महरूम होकर चला जाता. जो अल्लाह के नबी ने किया उसका आउटकम अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अतसिमु बिहब्लिल्लाह जमीअ. हमारा प्रॉब्लम क्या है, अल्लाह के नबी ने सल्लम का जो एटीट्यूड हमें दिखाया गया है ना, हम विन द आर्ग्यूमेंट लूज द पर्सन. मेरी बात तो साबित हो गई ना. अल्लाह के नबी ने सल्लम आर्ग्यूमेंट हार जाता थे. भाई बाप और माँ का ताना दिया तो वो तो आर्ग्यूमेंट वहीं के वहीं थी ना, बट ही वुड विन द पीपल. अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो यूनिटी क्रिएट की वो आर्ग्यूमेंट्स कर करके नहीं की, दिल जीत के की. हाँ, वो सुफान बिन अमैया की स्टोरी सुनो, वो खालिद इब्ने वलीद की स्टोरी सुनो, एवरी सिंगल पर्सन दैट एंटर्ड इस्लाम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अकली दलायल से नहीं जीते थे, अपनी मोहब्बत से अपने प्यार से और अल्लाह की खातिर उनके साथ अच्छा सलूक करके जीते थे. हैंस कभी जिंदगी भर अपनी जात की वजह से किसी से बदला नहीं लिया. इफ यू रियली वॉन्ट टू बी यूनाइटेड इट हैज टू बी बियॉन्ड मी एंड यू, इट हैज टू बी बियॉन्ड माई सेल्फिश इंटरेस्ट. अगर हम अल्लाह की खातिर यूनिटी क्रिएट नहीं कर रहे इट्स नेवर अचीवेबल.
अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें इस बात को समझने की और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।